दोस्तों देखिए आज हम लोग आप पहुँचे मुड़मा और मुड़मा में देखिए आज आपको हम खसी बाजार में दिखा रहे हैं। और देखिए यहाँ पर सोनू भाई भी आप पहुँचे हैं और सोनू भाई के पिताजी भी आ गए हैं यहाँ पर यहाँ खसी बकरा लेने के लिए। और आपको चलिए दिखाते हैं यहाँ पर कितना बड़ा बड़ा यहाँ पर खसी बकरा बिकता है। अरे कहाँ चल गया सबसे बड़ा वाला, बड़ा बड़ा कहाँ चल गया समझने लग रहा है इधर। ये देखिए देख सकते हैं इतना बड़ा, ये सब माय नहीं कहने जान रहा है। इस सबको यहाँ पर भैया सब ले लाए हैं बेचने के लिए। और इससे भी बड़ा है वो हम देखे थे, देखिए इधर ये देखिए, ये लगता है कल इसका जन्म हुआ है और आज इसको बेचने की हुआ। देख सकते हैं इधर, देख सकते हैं ये बाजार में पूरा इस टाइप का एकदम पूरा बकरी बाजार है एकदम हेवी टाइप का। 5,000 था भाजी, 6.5। अरे हिसाब से बोल रहे भाई, हिसाब से बोले नहीं जाता ही नहीं बोले हैं। कितना दे रहे हम लोग? 7,000 दाम। मालवो से नहीं निकलेगा ना भैया। यहाँ पकड़िए ना, माल नहीं निकलेगा, खाया पिया रहेगा। बोलिए ना कतई दे, बोलिए। कितना दे रहे आप? 5,000 ले।